सोचिए, लगातार 68 साल तक हिचकी लेना सुनने में इम्पॉसिबल लगता है ना? लेकिन ऐसा हुआ था। मिलिए चार्ल्स ऑसबर्न से, एक व्यक्ति जिसने 1922 में एक फार्मिंग एक्सीडेंट के बाद हिचकी लेना शुरू किया और 1990 तक नहीं रुका। उसने अपने लाइफ टाइम में अनुमानित 430 मिलियन बार हिचकी ली। डॉक्टरों का मानना है कि इसका कारण उसके ब्रेन में एक नर्व को हुए डैमेज था। यह हिस्ट्री में सबसे लंबी दर्ज हिचकी की कड़ी है। 68 साल की हिचकी, अनबिलीवेबल लेकिन सच्ची। आप हिचकी कैसे रोकते हैं? नीचे अपना तरीका शेयर करें।